BRV होंडा जब इस गाड़ी को स्टार्ट करते थे तो काफ़ी ज़्यादा शोर आता था। ये एक एडजस्टर ख़राब था, ये भी मैंने न्यू एडजस्टर दिखाएं ज़रा, फ्रेश इंजन के साथ से ओपन करवा के लगाया। देखें अभी ये इसके बोल्ट ताज़े लगे हैं और ये बिल्कुल अभी जो बैड साउंड होगा, जो आवाज़ बुरी आ रही थी वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ये इसका एडजस्टर ख़राब था। अगर आपकी गाड़ी के साथ कोई ऐसा प्रॉब्लम है, आवाज़ आ रही है जो आपको नाकाबिले बर्दाश्त है, तो आप ऐसी चीज़ें, सबसे ज़्यादा ख़राब होने वाली ये चीज़ें होती हैं एडजस्टर, ये बेल्ट की एडजस्टर होती है, ये अक्सर ख़राब हो जाती है। ये आपने चेंज करना है। रिबॉन के अंदर, रिबर्थ के अंदर, होंडा एक्स जो 18-17 मॉडल है उसके अंदर, और इसके बाद सिटी के अंदर, और इसके अलावा BRV के अंदर ये ज़्यादा आती है ये प्रॉब्लम। और काफ़ी गाड़ियाँ जिनके एडजस्टर लगे होते हैं, ये अक्सर ये एडजस्टर ख़राब हो जाते हैं। आपको चेक करवाते हैं कितना अच्छा साउंड है इंजन का। अभी जो है बिल्कुल बेआवाज़